देव उठनी ग्यारस पर बना गजब का सहयोग, इन पांच राशि के लोगों को मिलेगा सच्चा प्यार। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार देव उठनी ग्यारस पर बनने जा रहा है गजब का सहयोग, इन पांच राशि के लोगों को मिलेगा सच्चा प्यार। इन पांच राशि के लोगों को देव उठनी ग्यारस पर सच्चा प्यार मिलने के आसार दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों के सहयोग से इन्हें अपना सच्चा प्यार प्राप्त करने में आसानी होने वाली है। घर परिवार का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। यह अपने जीवन में अत्यधिक खुश रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं इन पांच राशि के बारे में। कुंभ राशि। देव उठनी ग्यारस पर बनने जा रहे सहयोग के कारण आपको अपना सच्चा प्यार प्राप्त होने वाला है। दोस्तों के सहयोग से आप अपने सच्चे प्यार को प्राप्त करने में कामयाब होंगे। आप अपने प्यार का इजहार करेंगे तो उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। परिवार का पूरा सहयोग प्राप्त होने वाला है। वृषभ राशि। देव उठनी ग्यारस पर बनने जा रहे सहयोग के कारण आप अपने सच्चे प्यार को प्राप्त करने में कामयाब होंगे। जीवन साथी के बीच मधुर संबंध स्थापित होंगे। वैवाहिक जीवन में खुशियां आएगी। आपकी अधूरे कार्य पूर्ण होंगे। आप अपने जीवन में तेजी से आगे बढ़ेंगे। कार्य क्षेत्र में भी आपका मान सम्मान बढ़ेगा। कन्या राशि। आप अपने सच्चे प्यार को प्राप्त करने में कामयाब होने वाले हैं। देव उठनी ग्यारस के दिन आप अपने सच्चे प्यार का इजहार भी कर सकते हैं, जिसमें आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। सच्चा प्यार प्राप्त करने में आपको अपने दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा। यही नहीं, परिवार वालों का भी आशीर्वाद प्राप्त होने वाला है। मिथुन राशि। देव उठनी ग्यारस पर बने गजब के सहयोग के कारण आप अपने सच्चे प्यार को प्राप्त करने में कामयाब होने वाले हैं। आप अपने प्यार का इजहार कर सकते हैं। लव मेट से आपको शारीरिक व मानसिक सुकून की प्राप्ति होगी। परिवार के सदस्यों का पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा। धन से जुड़ी परेशानी से भी आपको जल्दी ही छुटकारा प्राप्त होगा। कर्क राशि। सच्चा प्यार प्राप्त होने के पूरे योग दिखाई दे रहे हैं। देव उठनी ग्यारस के गजब सहयोग पर आप अपने सच्चे प्यार को प्राप्त करने में कामयाब होने वाले हैं। आपकी सभी परेशानियों का अंत होने वाला है। व्यापार में भी आपको धन लाभ प्राप्ति के योग दिखाई दे रहे हैं। जीवन में चली आ रही परेशानी दूर होगी। जीवन साथी के साथ आपके मधुर संबंध स्थापित होंगे।